आज मैं आपके लिए लेके आई हूँ स्पाइसी चिकन वेजिटेबल रेसिपी, जो कि बहुत ही इजी तरीके से बनती है। और इसके साथ मैंने बनाए थे प्लेन राइस। आप देख सकते हैं हमारी रेसिपी कितनी मज़ेदार बन के तैयार हुई थी। रेसिपी फुल एंजॉय करने के लिए हमारी वीडियो पे लास्ट तक बने रहिएगा, क्योंकि कुछ इंग्रेडिएंट है जो हम लास्ट पे ऐड करेंगे। सर्व करेंगे इसको अच्छे तरीके से, प्लेटिंग करेंगे। आप देख सकते हैं कितनी हमारी खूबसूरत और मज़ेदार सी ये रेसिपी बन के तैयार हुई थी। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं आप लोग सब? उम्मीद करती हूँ सब लोग खैरियत से होंगे, ठीक ठाक होंगे। अल्लाह ताला हम सबको अपने हिफ्ज़-ओ-मान में रखे। तो यहाँ पे मैंने लिया है पैन, उसमें मैंने ऑयल ऐड कर लिया। उसके बाद मैंने ये प्याज और लिया, लहसुन लिए 10-12 जो है, आधी मैंने प्याज कट कर ली थी। तो ये सारी चीज़ें इसमें डाल देंगे और इसको कुक करेंगे हम अच्छे तरीके से। और ये वाली जो मिर्चें हैं जो अक्सर मिल जाती हैं स्टोर से, तो ये मैंने इसमें तकरीबन 6 से 7 इसमें मैं ऐड कर ली थी। तो इसको हम साथ ही पका लेंगे, लहसुन और प्याज के साथ ही इसमें हमने पकाना है। प्याज मैंने आधी कट करके ऐड की है, इसमें ज़्यादा प्याज नहीं जाती, वरना इसका टेस्ट जो होता है थोड़ा मीठा सा आ जाता है। तो इसमें सिर्फ हमने आधी प्याज ऐड करनी है, इससे ज़्यादा हमने प्याज नहीं ऐड करनी। और अच्छे तरीके से हमने इसको पका लेना है। जो टमाटर का पानी है उसको बिल्कुल हमने खुश्क कर लेना है, ताकि टमाटर और लहसुन हमारा बिल्कुल फुल कुक हो जाए। तो तब तक हमने इसको पकाना है और इसको अच्छी तरह मसल लेंगे। उसके बाद ये जो टमाटर के छिलके हैं, अगर आपने अगर निकालने हैं तो निकाल लें, नहीं तो कोई इश्यू नहीं है, आप इसको साथ ही हम ब्लेंड कर सकते हैं। तो यहाँ पे मैंने टमाटर और जो लहसुन थे अच्छी तरह दबा के इनको मसल लिया। उसके बाद कुछ छिलके, जो बड़े बड़े छिलके हैं, उसको मैं निकाल लूँगी। तो छिलके निकालने के बाद इसको मज़ीद थोड़ा सा पकाऊंगी, जो टमाटर का मज़ीद पानी है वो भी खुश्क हो जाए अच्छी तरह, बिल्कुल ऑयल ऊपर आ जाए। उसके बाद मैं इसको उतार लूँगी और साइड पे एक किसी बर्तन में, किसी कटोरे में या किसी भी बर्तन में मैं इसको डाल दूँगी। तो इसको बर्तन में डालने के बाद मैं इसको अच्छी तरह कर लूँगी ब्लेंड। तो बिल्कुल हमने इसका पेस्ट बनाना है, ताकि लहसुन और प्याज, टमाटर, कोई भी चीज़ इसकी जो ना साबुत ना रहे, सारा अच्छी तरह हमारा बारीक पेस्ट बन जाए। तो अब देख सकते हैं मैंने इसको अच्छी तरह पेस्ट बना लिया। और टमाटर प्याज जो हमारे बिल्कुल फुल कुक हुए हैं, इसको हमें मज़ीद पकाने की ज़रूरत नहीं है। इसको मैं पेस्ट बना के साइड पे रख लूँगी तैयार करके। आप चाहें तो आप मिक्सी जार में डाल के तो इसका पेस्ट बना लें। तो इस तरह ज़रा आसानी से बन जाता है, गर्म हो या ठंडा हो फ़र्क नहीं पड़ता। मिक्सी में थोड़ा सा ठंडा करके तो हमें फिर पेस्ट बनाना पड़ता है। तो यहाँ पे मैं इसको अच्छी तरह पेस्ट बना लूँगी, बिल्कुल बारीक करके मैंने इसको पेस्ट तैयार कर लिया है। अब मैं एक लूँगी कढ़ाई, और कढ़ाई में मैं ऑयल ऐड कर लूँगी। उसके बाद इसमें जाएगा लहसुन अदरक का पेस्ट, बिल्कुल थोड़ा सा ऐड कर रही हूँ, क्योंकि पहले भी मैंने लहसुन ऐड किया हुआ है टमाटर के पेस्ट में। तो इसमें थोड़ा सा जाएगा, जो चिकन की हमारी जो स्मेल है वो ख़त्म हो जाए। तो लहसुन जो है हम इसको थोड़ा सा ब्राउन करेंगे, लाइटली नहीं करना, थोड़ा सा ब्राउन करना है। उसके बाद हम इसमें चिकन ऐड कर लेंगे। बोनलेस चिकन है ये, आधा किलो से थोड़ा ज़्यादा है। तो इसको मैं मीडियम फ्लेम से, एक नंबर थोड़ी सी हम इसकी फ्लेम हाई रखेंगे मीडियम से, और इसको हम कुक कर लेंगे। तकरीबन 6 से 7 मिनट के लिए हम इसे कुक करेंगे, ताकि ये हमारा चिकन पानी भी ना छोड़े और अंदर से जूसी बने, बोटी हमारी सॉफ्ट हो और पक जाए। तो मीडियम से थोड़ी सी, एक नंबर हमने इसकी फ्लेम हाई रखनी है, और इसको हमने 6-7 मिनट कुक कर लेना है। उसके बाद इसमें जाएंगी सब्जियां, टमाटर, गाजर है, उसके बाद शिमला मिर्च मैंने काट ली थी, दोनों मैंने बराबर लिए। तो इसको हम तकरीबन 2 मिनट के लिए इसको कुक करेंगे चिकन के साथ। 2 मिनट हमने इसकी भुनाई करनी है। चिकन का पानी बिल्कुल खुश्क हो गया था, तो 6 से 7 मिनट के लिए मैंने इसको कुक किया। अब 2 मिनट ये कुक होगी, सब्जियों के साथ चिकन हमारा कुक होगा, तो मज़ीद पक जाएगा। तो सब्जियां भी हमारी थोड़ी सी बस क्रंची रहनी चाहिए और अच्छी सी स्मेल आ जाए, इसकी बुनाई करनी ज़रूरी है। उसके बाद ये स्पाइसेस हैं, इसमें लाल मिर्च पाउडर है, धनिया पाउडर है, हल्दी पाउडर है, उसके बाद चिकन पाउडर है, नमक है, और थोड़े से मैंने काली मिर्च भी ऐड की है। और उसके बाद मैंने ऐड किया है पपरिका पाउडर, मैंने ऐड कर लिया। इसका टेस्ट ज़रा, इसकी खुशबू बहुत अच्छी होती है। उसके बाद जो मैंने पेस्ट बना के रखा था, तैयार करके रखा था, वो सारा पेस्ट मैं इसमें ऐड कर लूँगी। और इसको हमने सिर्फ मिक्स करना है, इसको बुनाई या पकाना नहीं है, क्योंकि ये फुल कुक है हमारा पेस्ट। तो इसको मैंने मिक्स करना है अच्छे से, ताकि हमारा मसाला जो है वो जले ना, और मज़ीद इसको जलाना नहीं है, बस सिर्फ मिक्स करना है 1 मिनट के लिए। तो मिक्स करने के बाद हमें जितना पानी चाहिए होगा, हमें जितना ज़रूरत है उसके हिसाब से पानी ऐड कर लेंगे। मैंने यहाँ पे 1.5 गिलास पानी ऐड कर लिया। आपको अगर ज़्यादा पानी चाहिए तो आप ज़्यादा भी ऐड कर सकते हैं। अब यहाँ पे मैं इसका नमक भी टेस्ट कर लूँगी, और मिक्स करके इसको हम उबाल आने देंगे। 1 से 1.5 मिनट उबाल आने के बाद हम, तो हमारे चिकन वेजिटेबल में उबाल आ गया। अब मैं इसमें ऐड कर लूँगी कॉर्नफ्लोर। 1 टेबलस्पून मैंने भर के इसको मिक्स करके रखा था पानी में, तो वो इसमें ऐड करके मिक्स कर लेंगे। थोड़ा सा हमने इसको थिक बनाना है। उसके बाद इसमें जाएगा तकरीबन 3 टेबलस्पून के बराबर चिली सॉस मैंने ऐड कर लिया। उसके बाद चिली गार्लिक सॉस में इसमें ऐड कर लिया, 3 से 4 टेबलस्पून मैंने ऐड कर लिया। इसको मिक्स करेंगे।
तो बहुत ही इजी तरीके से ये हमारा चिकन वेजिटेबल बन के तैयार हो गया है। स्पाइसी भी है, मज़ेदार है। आप इसको पास्ते के साथ सर्व करें, चाहे चावल के साथ सर्व करें, आपकी मर्ज़ी है। तो यहाँ पे हम अब इसको सर्व करेंगे, बहुत ही मज़ेदार तरीके से हम इसकी प्लेटिंग करेंगे। तो उम्मीद करती हूँ आपको आज की रेसिपी अच्छी लगी होगी। अगर रेसिपी अच्छी लगी है, लाइक और शेयर लाजमी करें। तो मिलते हैं एक नई रेसिपी के साथ। अपना ख्याल रखिएगा, दुआओं में याद रखना। अल्लाह हाफ़िज़।